कई बार गुस्से में तुमने वो कहा जो बाद में खुद ही तोड़ दिया, याद है? ये है लॉ ऑफ ह्यूमन नेचर का लॉ फर्स्ट। रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं जो इंसान अपने गुस्से, ईगो और डर पर कंट्रोल नहीं रखता वो खुद का दुश्मन बन जाता है। इमोशनल रिएक्शंस तुम्हें बाहर से नहीं अंदर से कमजोर बनाते हैं। मैंने एक बार गुस्से में दोस्त को जवाब दे दिया, बात छोटी थी लेकिन रिश्ता टूट गया। तब समझ आया एक पल का गुस्सा सालों की कीमत मांगता है। जब तुम रोज खुद को ऑब्जर्व करने लगते हो तो धीरे धीरे इमोशन पर तुम्हारा होल्ड ऑटोमेटिक बन जाता है। रिएक्शन मत दो, रुक जाओ, सोचो और फिर जवाब दो।